तो स्वागत है। हम छोटा सा ब्लॉग बना रहे हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं। और आप बताना कि ब्लॉग कैसा लगा है। आपकी खुशी के लिए, आपके प्यार के लिए हम ये ब्लॉग बना रहे हैं। और आप देख सकते हैं दोस्तों इस नज़ारे को, इस खूबसूरती को देखिए दोस्तों, दूर दूर तक का नज़ारा। जी हाँ जी, देख सकते हैं आप दूर दूर तक का नज़ारा, बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा। और एक किला है और ये खाई है नीचे, आप देख सकते हैं। तो गिर जाओगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आदमी कहाँ घुस गया, जानवर कहाँ घुस गया। बहुत गहरी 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 खाई हैं। ठीक है जी, हाँ जी। और ये देख सकते हैं दोस्तों, ये देखिए पहाड़ हैं ऊपर, ये सब ऊपर पहाड़ हैं दोस्तों, आप देख रहे हैं जो। जी हाँ जी, ये पहाड़ है दोस्तों। अब यहाँ से हम थोड़ा बाहर निकलते हैं, हम दिखाते हैं आपको बाहर कैसे निकला जाता है इस जंगल से। तो हम दो दोस्तों देखो यहाँ पे आ गए हैं और यहाँ से हम निकलना चालू करेंगे। देखते रहिए दोस्तों। खतरा तो दोस्तों बहुत है यहाँ। हाँ जी, आप ये देख सकते हैं अजगर भी हैं दोस्तों, जानवर भी हैं, और भी बहुत ही खतरा है यहाँ पे बना हुआ कि आप सोच भी नहीं सकते मैं किस खतरे की बात कर रहा हूँ। ठीक है, आप देख सकते हैं दोस्तों, जानवर भी बहुत हैं यहाँ। देखो यहाँ से बाहर निकलते हैं आप। ये देखिए दोस्तों, थोड़ा आराम से देख के चलते हैं। ठीक है, हाँ जी। नहीं तो एक जरा सी गलतफहमी, आदमी जान से हाथ धो बैठ सकता है। हाँ जी, एक जरा सी गलतफहमी, जान से हाथ धो बैठेगा आदमी। हाँ जी, और यहाँ जहरीले सांप तो इतने ही हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। देखो किसी की आवाज़ आ रही है। अभी आपने सुनी ना, बच्चे की आवाज़ आ रही थी। ये देखो दोस्तों, जी हाँ, ये देखो पीछे, ये देखो। वेलकम वेलकम दोस्तों, ये देखो ये। हाँ जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये देखो दोस्तों, ये देख सकते हैं दोस्तों इस नज़ारे को, इस खूबसूरती को, बहुत ही सुंदर। ये देखिए दोस्तों, आप यहाँ से थोड़ा सा घूमेंगे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ आप सुन रहे होंगे बच्चे की आवाज़, यहाँ चुड़ैलें रहती हैं। हाँ जी, आप दोस्तों बच्चे की आवाज़ सुन रहे होंगे, देखो आ रही हैं। जंगल में आवाज़ का क्या काम, आप खुद सोचिए। ये देखिए आ रही है ना आपको। ये दोस्तों जंगल के अंदर चुड़ैल रहती है और यहाँ बहुत प्रेत बहुत ज़्यादा रहते हैं। सुन सकते हैं, और वो परेशान नहीं करेंगे आपको, मैं आपको बता रहा हूँ। आप उनको छेड़ोगे, उल्टा सीधा बोलोगे तो जब भी आपको परेशान करेंगे, ऐसा परेशान नहीं करेंगे दोस्तों। जी हाँ जी, तो यहाँ से चलते हैं, बाहर निकलने की कोशिश करते हैं जितनी जल्दी हो सके, क्योंकि यहाँ रहना सेफ नहीं है बिल्कुल भी। हाँ जी, यहाँ से हम निकलने की कोशिश करेंगे दोस्तों बाहर जाके, और फिर बात करते हैं। देख सकते हैं दोस्तों आप इस नज़ारे को, ये देखिए। हम यहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। पहले ख़तरा बहुत ज़्यादा बना हुआ है, बता नहीं सकते हैं आपको। ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं इस खतरे को दोस्तों। ये महल का दरवाज़ा था जो गिर चुका है, ये पत्थर हैं बड़े बड़े। ये देखिए गेट था, मेन गेट। ठीक है दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ से बाहर निकल रहे हैं हम। ये दोस्तों थोड़ी सी वीडियो लंबी हो जाएगी, बाहर निकलते हुए मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, बाहर निकलते हुए दिखा रहा हूँ मैं दोस्तों आपको। ये देखिए दोस्तों इस नज़ारे को। बस दोस्तों मैं यहीं बंद करता हूँ अब इसको, कैमरे को। ठीक है, बाय दोस्तों।